A few moments later. कैस्ट्रोल मैग्नेटिक मस्त सुपर ऑयल डाल रहा हूँ भाई। एक सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट है, फर्स्ट सेल्फ में ही गाड़ी स्टार्ट। जय श्री राम। अभी आपके गाड़ी में जो मतलब साउंड है, अभी आप चला के देखें, पिकअप बढ़िया है। ಹಾಂ मस्त बढ़िया है अच्छा ಪಿಕಪ್ ಎಲ್ಲ ಸಖತ್ತಾಗಿದೆ, ಗಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಸ್ಮೂತ್ ಆಗಿದೆ, ಫಸ್ಟಿಗಿಂತ ಸಖತ್ತಾಗಿದೆ ಗಾಡಿ. ओके जी, थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, मैं अनुज भारत बेंगलोर से। जैसा कि हमारे पास फिर से आ चुकी है मारुति का स्विफ्ट लॉन्ग डिक्की ओल्ड वाली गाड़ी। मेरा थोड़ा आवाज़ में है जो प्रॉब्लम हो चुका है, मुझे फीवर और सर्दी खांसी ज़्यादा, इसके लिए सॉरी। इस गाड़ी में हो क्या रहा है, ये कुछ दिन पहले ही सर्विस कराए थे किसी वर्कशॉप में जाके। उन्होंने सेल का अच्छा इंजन ऑयल यूज़ किए थे 5W30। गाड़ी तो चली है, लगभग 4 से 5 किलोमीटर गाड़ी रन भी हुई है, लेकिन पहला दिन जो था वो कुछ धीरे से साउंड आया, फिर दूसरा दिन थोड़ा और साउंड बढ़ा, और तीसरे दिन काफ़ी साउंड बढ़ गया। और साउंड आ किसका रहा है भाई, गाड़ी वाले को मालूम नहीं, सीधे बोल रहे कट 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 किट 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 कर रहा है। लेकिन भाई जब मैकेनिक के पास गाड़ी आती है तो फॉल्ट का मालूम चलता है कि आखिर जो है फॉल्ट किस चीज़ में है। तो हम लोगों ने इसको अच्छे से डायग्नोस किया, पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रयास किया इसका प्रॉब्लम जानने का। तो आखिरकार में इसका जो प्रॉब्लम है हमको मिल ही गया। इसका जो है टाइमिंग मुझे रिमूव करना पड़ेगा, और जो इसका कैम के ऊपर बुलेट रॉकर आता है ना जी, RFFLHH, उसमें जो है काफ़ी साउंड आ गया है। और इसका ऑयल का बात करें तो ऑयल हम लोग ड्रेन किए तो उसमें थिकनेस जो है बहुत ही रफनेस हो गया है। तो इसको सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इंजन ऑयल को ड्रेन करेंगे। तो आखिरकार इस गाड़ी को हम स्टार्ट करेंगे और आपको भी फॉल्ट से भाई रूबरू कराएंगे कि आखिर इस गाड़ी का जो साउंड है वो क्या बढ़िया, बहुत ही बढ़िया स्मूथ साउंड आ रहा है कि इतना रफ आ रहा है कि कस्टमर को चलाने का नहीं हो रहा है भाई गाड़ी। मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, भरोसा मत करना भाई किसी के काम पर। जब तक आप साउंड नहीं सुनिएगा तब तक मज़ा नहीं आएगा, इंटरेस्ट नहीं आएगा काम में। तो आइए गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कि कितना रफ साउंड है। अगर इस चैनल पे नए हैं तो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इसी तरह रिलेटेड वीडियो, प्रॉब्लम सॉल्व करने का वीडियो सबसे पहले मैं लाता रहता हूँ इसी चैनल पे। तो भाई नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो आइए जी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और साउंड से आपको रूबरू कराता हूँ जी। तो मैं सबसे पहले जी गाड़ी के अंदर चलता हूँ केबिन में, और गाड़ी को आपको की ऑन करके मतलब इग्निशन को ऑन करूँगा और आपको दिखाऊँगा कि कुछ डैशबोर्ड में लाइट आ रहा है, नहीं क्लस्टर मीटर में कुछ ऐसा मुझे प्रॉब्लम तो नहीं दिखा रहा है, जिससे शायद इस प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मेरा जो है वो चेकअप ऑलरेडी हो चुका है। तो मैं यहाँ पे इग्निशन को ऑन किया, न्यूट्रल पोजीशन चेक करूँगा और मैं साउंड में स्टार्ट करूँगा जी। देखिए गाड़ी स्टार्ट है, पूरा लाइट चला गया, सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर अभी 4 इंडिकेटर में है, तो गाड़ी है। बाकी चलता हूँ आपको इंजन का दिखाता हूँ साउंड भाई कैसा आ रहा है। तो ये मैं आ गया इंजन के पास और इसका साउंड सुनिएगा जी आप लोग, कैसा साउंड आ रहा है आप लोग थोड़ा ऑब्जर्व कीजिएगा। एक बार ऑफ करके गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, राजन एक बार ऑफ करके स्टार्ट करिए। आप लोग साउंड सुनिएगा, मैं वहीं पे माइक रखता हूँ। गाड़ी अभी ऑफ है, अभी स्टार्ट करवाता हूँ, स्टार्ट कीजिए। साउंड कितना घटिया, कितना गंदा आ रहा है साउंड, जिससे हमको मन मतलब चलाने का दिल ही नहीं होता भाई। ऑफ करिए राजा, ऑफ। प्लीज़ गाड़ी में अब क्या करना है, मुझे सबसे पहले बम्पर को जो है रिमूव करना पड़ेगा जी।
जैसा कि आपको बताया था मैंने कि इसका जो इंजेक्टर है वो शायद ईज़िली रिमूव हो जाएगा, आखिरकार हो ही गया। देख सकते हैं पूरा डीजल से भिजा हुआ था और काफ़ी बढ़िया स्मूथनेस निकल गया है ईज़िली से। यहाँ पे है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये कॉमन रेल देखिए पूरा सेट ही खोल के निकाला हूँ। यहाँ से कुछ भी मैं रिमूव नहीं किया हूँ, देख सकते हैं पाइप। बाकी इंजेक्टर है यहाँ पे इसका इतना है जी। बाकी नीचे जो है खुल रहा है, थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। काम जो है बहुत ही ज़ोरों शोरों से चल रहा है और हालांकि यहाँ पे जो इसका नीचे का है क्रैंकेस भी खुल चुका है। ये रहा गाड़ी का इंजन ऑयल। मैं उंगली में डाल के ऐसे कर रहा हूँ तो भाई आपको विश्वास नहीं होगा, ऐसा लग रहा है कि मैं कोई डस्ट मट्टी होता है ना और बहुत किचकिचेटा टाइप, मतलब उसमें छोटा छोटा कण होता है और घिसता है, स्क्रैचेस करता है, वैसा मुझे इसमें फील हो रहा है उंगली में भाई। तो आइए अब क्या करना है, इसका जो मेन बोल्ट है उसको मुझे रिमूव करना है। उससे पहले क्या करना है, फ्लाई व्हील को पकड़ना पड़ेगा जी लॉक पे। तो फाइनली टाइमिंग कवर को रिमूव कर लिया गया है, बाहर निकाल के देखते हैं जी। टाइमिंग चेन का हालत देख सकते हैं जी। टेंशनर भी अभी पूरा बाहर रिलीज़ नहीं हुआ है, चलता था अभी टेंशनर देखिए, लेकिन खोला हूँ तो ये सबको रिप्लेसमेंट करना ही पड़ेगा भाई। फॉल्ट इसमें कुछ नहीं है टाइमिंग चेन में, ठीक है। नहीं तो टाइमिंग चेन टूटने से ज़्यादा लूज, मतलब टेंशनर बाहर निकलने से भी ऐसा रीज़न आता है कि चेन जो है चर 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 साउंड करता है, लेकिन उसका प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तो है इसके अंदर। तो अब बारी है उसको वाल डोर खोलने का जी। तो चलिए वाल डोर को खोलते हैं, फिर दिखाते हैं कैम रॉकर बुलेट का हालत। देखते हैं वाल डोर के अंदर भाई आखिर है क्या। मेन कंडीशन इसका चेक करना है भाई मुझे। पूरा रोलर जो है फ्री घूम रहा है। प्रॉब्लम भाई इसमें रहता है, बुलेट में ना प्रॉब्लम रहता है। टिक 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 बुलेट में ना मारता है भाई। दिखाता हूँ आपको कैसे चेक किया जाता है बुलेट। अभी वाल डोर को देखेंगे भाई एक चीज़, ये कहीं पे टाइमिंग कराए होंगे, ये देखिए आपको दिख रहा होगा जहाँ पे कैम लॉक किया जाता है, ठीक है, उसी में लॉक करके इस साइड का जो है मेटल तोड़ दिया गया है। जान से तो नहीं तोड़ता है, बट थोड़ा लापरवाही करने से ये है टूट जाता है जी। देख सकते हैं थोड़ा टूट गया, पर चलेगा, इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं है। कि इसको नचा के देखेंगे तो सही है। मेन फॉल्ट मुझे यहाँ पे क्लियर करना है भाई, और यहीं पे मुझे फॉल्ट जो है पकड़ना है। तो ये मैं अभी क्लीन किया हूँ एक जो इस गाड़ी का बुलेट है, ठीक है। इसमें आपको प्रॉब्लम दिखाने का और ख़ुद भी समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो साउंड था वो क्यों आ रहा था। यहाँ पे मैं इसको क्लीन करके साइड में रखता हूँ। बाकी एक और मुझे ये रोलर जो है, रोलर को क्लीन करना है और इसमें भी साउंड प्रॉब्लम मुझे फेस करना है। तो अभी हमारा राजन जी दिखाएंगे। इसमें देखिए वाल के ऊपर जो है मार पड़ा हुआ है, मतलब ये दिख रहा है ना आपको, क्लीन से देखिए। ये पूरा एक लेवल में रहता है भाई, गड्ढा पर के नहीं रहता है। ये जो आपको वाल दिख रहा है ना, ये सब देखिए, सब पे मार पड़ा हुआ है। चलिए पहले खोलने दीजिए, पूरा क्लियर करने दीजिए, उसके बाद आपको फॉल्ट से रूबरू कराऊंगा। फॉल्ट तो आखिरकार मैं दिखाई दिया हूँ। तो ये जो गाड़ी में फॉल्ट निकल के सामने आई है वो है इस गाड़ी का बुलेट और रॉकर, जिसमें दोनों में बहुत ही ज़्यादा गैप आ चुका है। उस कंडीशन में हो क्या रहा है कि साउंड कर रहा है, चरपर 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 साउंड। और मेन मुद्दे की बात यहाँ से शुरू होती है दोस्तों। जैसा कि हम लोगों ने आपको दिखाया कि कैम भी खोला, वाल डोर भी खोला, टाइमिंग पूरा रिमूव कर दिया। अब जो इसमें फॉल्ट निकल के सामने आई है वो अब देखिए यहीं पे है। अब पैसा खर्च होने का देखिए उपाय, क्योंकि गाड़ी भी मोस्टली चल चुकी है, किलोमीटर अपने लक्ष्य को भेज दिए हैं। अब जो है रही बात कि क्या हम इसके ऊपर बुलेट, नया वाला रॉकर, टाइमिंग किट डाल के गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं। क्या हम कर दे? तो जी नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि इस सिचुएशन में अगर हम गाड़ी का बुलेट, रॉकर डाल के, टाइमिंग डाल के गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो जी सेम साउंड आएगा, बस थोड़ा सा साउंड जो है वो कम होगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ
क्योंकि इस गाड़ी का जो हेड है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसमें जितने भी आपको वाल नज़र आ रहे हैं जी, ये पूरा वाल जो है सब पे बहुत ज़ोर ज़ोर से इसमें मार्किंग हो गया है, मतलब मार पड़ गया है, देख सकते हैं। और काफ़ी ख़राब यहाँ पे, और काफ़ी हद तक ये जो है ख़राब हो चुका है। आप देख सकते हैं जितना भी आप यहाँ पे 16 वाल पर नज़र डालेंगे ना जी, तो सब में आपको दिखेगा बिल्कुल मार्क पड़ गया है। इस कंडीशन में हम अगर नया बुलेट रॉकर डालते हैं तो फिर लगभग 5 से 6 हज़ार किलोमीटर चलने के बाद नया बुलेट का भी हाल उसी तरह हो जाएगा जो पुराना बुलेट रॉकर का हाल हुआ था दोस्तों। इसमें पूरा जो है मार पड़ गया है, देखिए रॉकर में। तो अब क्या करना है जी, मुझे हेड रिमूव करना चाहिए नहीं करना चाहिए? मैं तो रिमूव करूंगा, लेकिन आप लोगों का राय क्या है, एक बार राय जानना चाहते हैं भाई। ये जो प्रॉब्लम है आप लोग बिल्कुल बारीकी से देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर हम बुलेट रॉकर डाल के गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो जो काम है वो अच्छा नहीं होगा भाई, फेल हो जाएगा, गाड़ी फेलर निकल के सामने आ जाएगी, फॉल्टी हो जाएगी। इसलिए मुझे क्या करना है जी, हेड को बाहर निकालना है और इसका मुझे काम कराना है। और ये भी मैं दिखाऊंगा कि इतना किलोमीटर गाड़ी चलने के बाद हेड का कंडीशन कैसा है, वाटर मेंटेनेंस किया गया है या कूलेंट मेंटेनेंस किया गया है जी। तो आइए देरी नहीं करते हैं, हेड को जी बाहर की तरफ निकालने का प्रयास करते हैं। फ़ोन तो नीचे की तरफ गिर गया था, बाकी मैं यहाँ पे देखिए हेड को बाहर की तरफ निकाला हूँ। तो ये मुझे दिख रहा है हेड गैस्केट, जो कि हाल फिलहाल में ही लगता है इसका हेड का काम हुआ था, क्योंकि इसमें पूरा जो है सलग आनाबंड जी लगा हुआ है, पूरा चपक गया है। तो ये निकल चुका है देखिए। बाकी इसका कंडीशन का बात कर ले तो देखिए इस पर डीजल पहले से गिरा हुआ, क्योंकि हम लोग जब इंजेक्टर रिमूव करते हैं ना, तो उस समय होता क्या है, इंजेक्टर को फ्री निकलने के लिए हम लोग इंजन ऑयल का डीजल का उसमें छिड़काव करते हैं उसके राइट रॉन्ग में, ताकि अच्छे से स्मूथ से फ्री होकर निकल जाए। बाकी यहाँ पे इसका कंडीशन बिल्कुल जी सही है, एक नंबर है। बाकी बात कर लेंगे यहाँ पे हेड का। तो हेड का कंडीशन भी देख सकते हैं इस तरफ सही है, मतलब मेंटेनेंस किया गया है गाड़ी का भाई, ठीक है। अब मेंटेनेंस किया गया है मैं तो बोल रहा हूँ, लेकिन ये हेड का काम कब कराया गया था वो गाड़ी वाले को पूछने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि गाड़ी जो है मोस्टली बहुत ही ज़्यादा किलोमीटर चल चुका है आपको, जैसा कि मैंने आपको बताया। और यहाँ पे हेड का कंडीशन जो है बिल्कुल मस्त है, कुछ भी यहाँ पे खाया नहीं है, मतलब रस्ट पकड़ के ये सब फूट जाता है ना, वो सब कुछ भी फूटा हुआ नहीं है, देख सकते बिल्कुल फ्रेश है। तो इसमें जो काम करना पड़ेगा वो प्रेशर टेस्ट करना पड़ेगा, शायद हेड लेथ वाले को दिखाएंगे तभी वो बता सकता है कि क्या करना पड़ेगा। बाकी वाल सब पूरा यहाँ पे बदलना पड़ेगा, वाल गेट बदलना पड़ेगा, स्टेम सील बदलना पड़ेगा, इसके अंदर ऑयल सील आता है वो भी बदलना पड़ेगा। बाकी प्रेशर टेस्ट करके हाई चेकिंग करके ये बना दिया जाएगा। और बाकी बुलेट रॉकर तो जी चेंज करना, मतलब सीधा बात करें तो हेड के अंदर मतलब इस वाले एरिया में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम था ऑयल गेट स्टेम सील में, जो कि वाल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मार पड़ के था जी। तो बाकी यहीं पे काम को अभी बंद नहीं करेंगे। इसमें मैं क्या करता हूँ, पूरा जो यहाँ पे डीजल है अच्छे से इसको बाहर निकालता हूँ ड्राई करके, उसके बाद इंजन और लुब्रिकेशन करके 2-3 राउंड इंजन को घुमा दूंगा, ताकि जो है पानी मतलब ना रहे या रहे, रस्ट पकड़ने का चांसेस होता है कि जब भी हम लोग अंदर वाले एरिया, क्योंकि इसमें कंबर्सन बन के बर्निंग होता है भाई, तो इसमें अगर रस्ट पकड़ेगा तो बहुत ही दिक्कत हो सकता है। तो इसके लिए चलिए मैं इसमें इंजन ऑयल का लुब्रिकेशन करता हूँ। तो भाई हम पहुंच गए यहाँ पे साफ़ करने के लिए। इंजन साफ़ करने के लिए होता है क्या कि यहाँ से इंजन को जो है घुमाया जाता है भाई, ठीक है। और घुमाया जाता है तो एक ऐसा यहाँ पे मुझे टाइम मतलब आता है कि एक पिस्टन जो है वो हाइट में चला जाता है, ये भी पिस्टन हाइट में चला जाता है, सेंटर का दोनों डाउन में चला जाता है। तो ये देखने में लगा कि फर्स्ट नंबर जहाँ पे पिस्टन हाइट में आया है, लेकिन ये जो 4 नंबर है वो नीचे डाउन में ही है थोड़ा। ऐसा क्यों? तो भाई चेक करने के बाद मालूम चला कि इसका जो पिस्टन का जो कनेक्टिंग में लगा हुआ होता है छोटा छोटा सीयर बेरिंग, ये वाला देखिए, अभी इसको खोला हूँ, ठीक है जी, लगा हुआ होता है ये बेरिंग। देखा तो ये बेरिंग जो है पूरा घिस गया है भाई, दिख सकता है। और इधर जो है घिस के पूरा कोर निकल गया है, दिख रहा है, ये पूरा जो है घिस के कोर निकल गया। मतलब पिस्टन जो है ये सही जगह था, ये जो डाउन था, फिर इसको सही कर रहे थे तो ये डाउन हो जा रहा था। तो मालूम चला कि भाई एडजस्टमेंट का काम नहीं करना है, इसका जो है इंजन खोलना है भाई। इसीलिए बोलता हूँ अब एक एक स्टेप अपनाना है, ठीक है, या नहीं कि एक ही बार इंजन खोल दो जी। एक एक स्टेप अपना के देखिए, जिस स्टेप में आपको फॉल्ट मिलता है। पहला स्टेप में तो आपको दिखाया कि रॉकर बुलेट गया था,
दूसरा स्टेप में आपको दिखाया कि जो हेड के अंदर वाल सबके ऊपर मार पड़ा था वो था, और तीसरा स्टेप में आखिरकार इंजन खुल ही रहा है भाई। ये होता है स्टेप बाय स्टेप फॉल्ट पकड़ते जाने और वो लक्ष्य को भेदने के लिए। तो आखिरकार इसका जो इंजन है खुलने के लिए भाई रेडी है। हम क्या कुछ भी नहीं कर सकते भाई, इसमें धीरे धीरे प्रॉब्लम मिलता गया तो बाद में इंजन ही खोलना पड़ रहा है। यहाँ पे 2 पिस्टन जो है बाहर की तरफ निकाला हूँ जी। एक क्रैंक यहाँ पे CR बेरिंग यहाँ पे है, एक CR बेरिंग यहाँ है, जो पूरा देखिए घिस गया है भाई, पूरा राइट रॉन्ग पूरा घिस गया है, दिख रहा है पूरा। ये सब दोनों सही है, मतलब ये जो था दोनों, ये जो है फर्स्ट नंबर का था, ये है जो 4 नंबर का। फर्स्ट नंबर में हालांकि कुछ ज़्यादा तो नहीं हुआ है, फिर भी घिसा है भाई, लेकिन 4 नंबर तो पूरा यहाँ पे चला गया है। और एक चीज़, जब भी हम इसको नचा रहे थे ना भाई लुब्रिकेशन इसमें ऑयल करके, तो खटक खटक मुझे ऑयल आ रहा था, मतलब साउंड आ रहा था। तो चेक करने में लगा कि चलिए एक चेक करते हैं कि भाई पिस्टन का जो लेवल है वो सही है या नहीं है। तो मालूम चला कि भाई पिस्टन डाउन है, CR बेरिंग घिस के। तो भाई कुछ नहीं कर सकते, बिना इंजन खोले हुए काम तो होने वाली नहीं है। तो इस वीडियो पे नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा भाई। चलिए इंजन को जो है बाहर की तरफ जी रिमूव करता हूँ। आखिरकार इंजन निकल ही गया। ये गढ़े गाड़ी वाले भाई साहब, लोग कितना अक्सर लापरवाही करते हैं भाई, वो देख लीजिए इस गाड़ी में। हम लोग क्या करते हैं, इंजन का काम करते हैं, तो इसके नीचे क्या होता है मालूम है, एक छोटा सा जाली टाइप के यहाँ पे पैकिंग बनाया जाता है, ठीक है, जिसमें छोटा 10 का 6 बोल्ट होते हैं भाई, आपको पता ही होगा, ठीक है। बिल्कुल इस तरह रहता है। ये नया अभी दिखा रहा हूँ, लेकिन ये जो है इसमें वो जालरी नहीं डाल के था भाई। ये ऐसा लापरवाही जो है इंजन के साथ नहीं किया जाना चाहिए, नहीं किए तो ही अच्छा रहता है। ये गाड़ी में वो जालरी था ही नहीं। इस गाड़ी का बात क्या करो भाई, 2 लाख किलोमीटर के आसपास गाड़ी चली है और इतने में ही ये दूसरकी बार इंजन खुल गया है। तो ऐसा लापरवाही देखने को तभी मिलता है, या तो गाड़ी वाले सही से काम नहीं करा है, या तो कहीं पे उसको एडजस्टमेंट करके काम करा है, या तो कभी कभी होता है मैकेनिक का भी फॉल्ट होता है जो मिस माइंड कर देते हैं अक्सर। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जो भी है गाड़ी में परफेक्ट से काम करके देना चाहिए। 2 लाख में 2 बार इंजन कर दिया भाई मारुति स्विफ्ट का, ये नहीं होना चाहिए। मोस्टली लगभग 3 या 4 लाख चलने के बाद ही जो होता है इंजन के काम होता है। फिटिंग था उसको मैं बाहर से निकाल दिया हूँ, और इंजन जो है अभी पूरा डिस्कनेक्टेड करके पीस अलग अलग करके पूरा इसमें फॉल्ट देखेंगे कि और दूसरा फॉल्ट तो नहीं है। क्रैंक शाफ्ट जो है क्रैंक शाफ्ट में तो कुछ दूसरा प्रॉब्लम तो नहीं है। पूरा मुझे अच्छे से बारीकी से चेक करना पड़ेगा भाई, पूरा अच्छे से निकालता हूँ। एक क्रैंक शाफ्ट, ये पिस्टन का कनेक्टिंग रड निकालूंगा जी। ये एक चीज़ इस गाड़ी में मुझे अच्छा लगा कि हेड का जो हेड गैस्केट था और हेड में जो सड़ा हुआ आइटम रहता है, मतलब ज़्यादा रस्टेड वाला एरिया रहता है, वो सही निकला है भाई। फॉल्ट तो मिल गया, 3 फॉल्ट इसमें मिला, आपको तो पहले भी बताया और अभी भी बताने का प्रयास करूंगा, लेकिन छोड़िए, आखिरकार वीडियो जो है लंबा होता जा रहा है। ये गाड़ी वाले भाई साहब जो बहुत ही सुस्त हो गए भाई गाड़ी में देख के। गाड़ी तो खुला था टाइमिंग के लिए भाई कि बुलेट रॉकर चेंज हो जाएगा, लेकिन फॉल्ट मिलते गया। तो ऐसा थोड़ी होता है कि भाई बुलेट रॉकर डालो स्टार्ट करो, आगे फॉल्ट मिल रहा है तो उसको क्लियर कराना ही पड़ता है। क्लच प्लेट का कंडीशन भी थोड़ा डेड हुआ है भाई, देख सकते हैं। लाइनिंग जो है यहाँ पर घिस गया है, बाकी इस साइड भी लाइनिंग चल गया है। अगर चलाना चाहे इंसान तो चल सकता है, लेकिन भाई बदल देने में ही अच्छा होता है, क्योंकि अगर थोड़ा और चलेगा ना, ये 25,000 किलोमीटर चलेगा, उसके बाद जो है माइलेज गिरावट आ जाएगा इसमें, क्योंकि क्लच प्लेट से ही गाड़ी आगे की तरफ चलता है भाई। गाड़ी डेज होगा लेकिन गाड़ी आगे की तरफ भागेगा नहीं, इसके लिए ये भी फॉल्ट मिलेगा, इसको भी बदलना पड़ेगा। मैं दिखाता हूँ एक चीज़ आपको, साउंड सुनिएगा, बस ये साउंड किस चीज़ का आप लोग पता है? इसमें जो थ्रस्ट वाशर होता है, मतलब टेस्ट वाशर जो होता है, जो दोनों क्रैंक शाफ्ट को हिस्सों में मतलब अलग डिवाइड करता है, साउंड को वाइब्रेशन को कम करने के लिए इसमें थ्रस्ट वाशर दिया जाता है भाई। उसमें शायद थ्रस्ट वाशर में कुछ गड़बड़ी किया, या तो थ्रस्ट वाशर है ही नहीं, या तो एक ही है, और या तो सही से डाला ना है। ये तीनों में से भाई एक कोई हो सकता है। तो आइए इसको बाहर की तरफ निकालते हैं और देखते हैं कि क्या सच में जो है थ्रस्ट वाशर है या नहीं है।
अल्टो में दुनिया इसके अंदर का बैरिंग देखने के लिए बहुत ही बेतावला हो रहा हूँ भाई मैं। तो इसका जो है सील्ड कवर जो है यहाँ इस साइड में है, बैरिंग देखेंगे जी, फ्रेश है, ये भी फ्रेश है, ये भी फ्रेश है, ये भी फ्रेश, मतलब इसका जो है बैरिंग पूरा के पूरा सही है जी। ठीक है, थ्रस्ट वाशर इसके नीचे आता है, तो देखते हैं खोल के, क्योंकि बैरिंग है तो बैरिंग के साथ में ही थ्रस्ट वाशर आता है। अगर थ्रस्ट वाशर है तो फिर प्ले क्यों है? इसमें आप लोग थोड़ा गौर कीजिएगा तो आपको यहाँ पे स्क्रैच जैसा दिखेगा, जो कि इसमें थोड़ा फॉल्ट है जी। ये सही हा तो बोलता है ना भाई, मैकेनिक लाइन सीधे थोड़ी है। थ्रस्ट वाशर जो है सीज हो गया है भाई, दोनों साइड से घिस गया है। देखिए दोनों अलग अलग हाथ में निकल गया है भाई। ये इसी के साथ रहता है, लेकिन दिखाता हूँ आपको, सीज पड़ा हुआ है। अभी थ्रस्ट वाशर को मैं क्लीन करवाया हूँ, इसका हालत देख सकते हैं, कुछ इस तरह हो गया है भाई। मतलब जो थिकनेस होना चाहिए 0.30 mm का ये होता है। ठीक है जी, और यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा भी कमा तो भाई इसमें जो है गैप आ जाता है। गैप आने का मतलब से क्या होता है, जो इसका क्रैंक शाफ्ट है वो ऐसे ऐसे कर रहा था, मतलब प्ले हो रहा था, और उसी प्ले के कंडीशन में सीआर बेरिंग भी गया, इंजन भी तेल, मतलब जो चीज़ खराब होना था सिर्फ हुआ तो हुआ। खोदा पहाड़ निकला चूहिया, चूहिया नहीं निकला शेर, क्योंकि इसमें फॉल्ट जो था बहुत बड़ा मिला भाई। A few moments later. तो फाइनली इंजन का जो काम है वो पूरा अच्छे से काम होके हमारे पास फिर से आ गई है। असेंबल किया हुआ है, सिर्फों से इसमें जो है पिस्टन भी डाला हुआ है, क्रैंक शाफ्ट भी डाला हुआ है, पर इसके अंदर जो है रिंग्स नहीं लगी हुई है पिस्टन में। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको पूरे अच्छे से फिर से रिमूव करूँगा, एक एक पार्ट्स को अलग करके अच्छे से वॉशिंग करके, एयर मार के, ऑयल का लुब्रिकेशन करके काम को जी स्टार्ट करता हूँ। मैं इसको पूरा को खोलता हूँ, खोल के लेके जाऊँगा सर्विस स्टेशन। पूरा एक एक पार्ट्स को अलग रिमूव कर दिया। बात कर लेंगे यहाँ पे, तो पिस्टन भी नया है, गज़ल पिन भी नया है, सीआर बेरिंग इसके अंदर जो भी होता है वो भी नया है, 4 के 4 पिस्टन नया। उसके बाद थ्रस्ट वाशर इसमें आता है वो भी नया है, जो कि मैं यहाँ पे रखा। बाकी यहाँ पे पिस्टन रिंग्स चेकिंग, टॉप रिंग, एक रिंग सेट, कंप्रेसर रिंग, सेंटर रिंग्स, दिखाइए, ऑयल एक्सपेंडर रिंग्स, स्प्रे जेट फिटिंग। हाँ देखूंगा मैं, पहले चेक करूंगा तो बताऊंगा आपको। सीआर बेरिंग फिटिंग। तो ಸಂಜೆ ಕೊಡ್ತೇನೆ, ಅದಕ್ಕೇನು ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ, ಯಾವಾಗ ಬೇಕು ಹೇಳಿ. ಹೌದಾ, ಗಾಡಿ ಕೊಡೋ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ದುಡ್ಡು ಇದ್ರೆ ನೋಡಿ ಹೊಸದೇ ಹಾಕ್ಬಿಡೋಣ, ಹೋಗಿ ಸಲ ಬೇಕು. ಬೇಡಪ್ಪ ಸುಮ್ಮ, ನಾನು ಬದುಕಬೇಕಂತ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. ಸುಮ್ಮನೆ ಇಷ್ಟೇ ದುಡ್ಡದ ನೋಡಿ 60,000 ಬರ್ತೀನಿ, ಹೋಗಿ ಲಕ್ಷ ಲಕ್ಷ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಖರ್ಚು ಮಾಡ್ತಾರೆ ನಾವು. ಅಯ್ಯೋ ನನ್ಗೆ ಏನು ಗೊತ್ತಿಲ್ವಾ, ಎಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಅಯ್ಯೋ ನಿನ್ನ ನಾಲ್ಕು ನಮಗೆಲ್ಲ ನಮಗೆ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಹಾಂ ಸುಮ್ಮನೆನಾ ಯೂಟ್ಯೂಬಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾರೆ, ಮತ್ತು ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ನೋಡಿದಷ್ಟು ಹಂಗೆ ಬರ್ತಿರ್ತಾವೆ. ವ್ಯೂಸ್ ಲೆಕ್ಕ ಆಗ್ತಾವೆ. ತಿರ್ಗ ಕೆಲಸ ಬಿಟ್ಟು ದುಡ್ಡು 100 ರೂಪಾಯಿ ಕಡಿಮೆ ಹಾಕಿರಲ್ಲ, ಡ್ಯೂಟಿ ಬೇಕು ನಮಗೆ. ಆ ಊರಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲಿ ಮುದ್ದೆ ಬೇಡ ನೋಡಿ, क्रैंक शाफ्ट, कवर, सीआर बेरिंग इंस्टॉल, ಚಡ್ಡಿ ದೋಸ್ತ ಆಮಿತಿ. ಹಾಂ इंजन ऑयल लुब्रिकेशन। ಗಾಡಿ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ, ಅವರೇ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಕೊಟ್ಬಿಡ್ತೀನಿ, ಇಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಕೊಡ್ತಾರೆ. तो कर रहे हैं भाई, और हले ड्राइवर भाई ಯಾರು? 4 ದಿನ
ಮಾಡಿದ್ರೆ ಒಂದಿನ ಮಾಡಿದ್ರೆ 40 ದಿನ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಏನು ಗೊತ್ತು? ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಭಾರಿ ಬರ್ತಾವೆ. ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಹೆಲ್ಪ್ ಕೊಟ್ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಯಾವುದೋ ಹೆಂಗೆ ಕೊಚ್ಚೆ क्रैंक शाफ्ट कवर फिटिंग। लोकेशन लेवल 0। पिस्टन क्लीनिंग। पिस्टन लोड। नेपाल में ही हम लोग का नेपाल 5 किलोमीटर पड़ता है ना, तो सीखूंगा ना। तो इंडियन थोड़ा दिखती है, परवाह नहीं, वो तो दिखता नहीं है। जन्मदिन है। गांधी जयंती है। तो सही मिलेंगे लगता है मुझे। तुम 3 भी स्कूल जाती है? हाँ, कौन सा 4 स्कूल? भी। 4 है तू? एक बड़की है ना। कौन सा स्कूल जाती है? कौन बर्फी? हाँ, बड़ा बाल बन रख ले वो, इसकी बन। अशोकनगर के। अशोकनगर में कहाँ है स्कूल? क्यों पूछा? पर उस पर। घूमे में आओ। अशोकनगर नहीं जाते हम लोग। तुम्हारा मम्मी ये लोग सब उसी स्कूल में है कि? घूमना और बस मारे देखिए क्या कैप लेंगे? ऑलरेडी पढ़ रही है, हाई स्कूल में पढ़ती है। कौन से स्कूल? नर्सरी, प्राइमरी, हाई स्कूल। फाइनल टेस्टिंग। हाँ एरो मार्क टाइमिंग साइट। न्यू ब्रांड जेन्युइन पार्ट्स हेड गैस्केट सी। हेड गैस्केट में अच्छे से ऑयल का लुब्रिकेंट्स करें। उधर आदमी केस उगा रहा है। हेड गैस्केट तो डाल दिए, बाकी यहाँ पे हेड है पूरा बिल्कुल ब्रांड, पूरा यहाँ पे वर्क कंप्लीट है। जो भी इसमें प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम क्लियर। पूरा वाल को आप देखेंगे तो वाल के ऊपर कुछ भी यहाँ पे अब डॉट डॉट मार्क नहीं है, बिल्कुल ब्रांड यहाँ पे पूरा आइटम। बैक साइड में दिखाता हूँ। पूरा वाल दिख रहा है ना, पूरा नया नया है पूरा। इसमें अभी तक जो है ऑयल लगा हुआ है, तो इसमें भी थोड़ा हम लोग को क्या करेंगे, ऑयल का लुब्रिकेंट्स करेंगे। हेड गैस्केट पोजीशन टॉप ऊपर। देखना क्या ढूंढ रहा है वो। अपना हाथ में ड्रेस पता है। टाइमिंग साइड बिल्कुल पोजीशन 0। थोड़ा इस साइड आएगा ये हेड। रॉकर
बिल्कुल ब्रांड, बिल्कुल न्यू पार्ट्स, कंडीशन ओके। तो बाकी इसमें बुलेट को रखा था ऑयल में लुब्रिकेंट्स होने के लिए, अच्छे से भीगने के लिए, ताकि इसके अंदर जो पूरा यहाँ पे बॉल्स नीडल्स है उसके अंदर ऑयल जो है लुब्रिकेंट्स अच्छे से हो जाए। बाकी यहाँ पे पूरा फाइनल है, पूरा को असम्बल कर दिया हूँ। आइए इसको जी लगाते हैं। बुलेट रॉकर फिटिंग कंप्लीट। कैम शाफ्ट गैस्केट। पोजीशन टॉप। पिन ले आधा घंटा हुआ कि दाल भी ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾತ್ರದಲ್ಲಿ ಹೆಂಗೆ दाल को टाइमिंग समय टूट जाता है खोलने में। टाइमिंग खोलने का समय है, कम लॉक करके खोला तो टूटता है। ನೋಡಿ ಮಾಡಿಸಿದ್ರು ಸುಮ್ಮನೆ ಇದು ಆಗ್ತಿತ್ತು। देखो क्या है, कहाँ से आया हो? यूट्यूब चैनल बता ಯಾರ ಊರು ಹೋಗ್ತಾರೆ? ನಾಳೆ ಏನಕ್ಕೆ ಊರು? ದಸರಾ ನಾಳೆಯಿಂದ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಇದೆ ಸರ, ಇನ್ನ ಲೇಟ್ ಇದೆಯಲ್ಲ? ಹೋಗ್ತೀವಿ ನಾವು ಮೊದಲೇ ಅಲ್ಲೇ ಇರ್ತೀರಾ? ತಿಂಗಳು ಬರಲ್ಲ ಅವ್ರು। टाइमिंग किट इंस्टॉल। गैस डाल के पोंछ के खुले लेने का थी। टाइमिंग पोजीशन। देखो थोड़ा और। न्यू ऑयल पंप। मैन फिर जुड़ गया होगा।
बैटरी के पीछे का पहले खोलिए, मालूम पड़ेगा आपको। अंदर बैठ नहीं जी, गुड बोल्ट। भाई अंदर काम चल रहा है, 9:30 के आसपास हो गया टाइम, और बाहर जो है बारिश भी फुल तूफान में है। ये हमारा छोटू जो है काम में लगा है, और इधर बारिश देखिए क्या गजब का बारिश हो रहा है भाई। बिजली कड़क रहा है भाई, बिजली, और ये भाई लोग मजा ले रहे हैं। क्रेंक शाफ्ट मेन ऑयल सील इंस्टॉल। दबा के रखिए, खाली चुपके उंगली रखना तो ना होगा। ऑल पार्ट्स क्लीनिंग, EGR कंडीशन, फुल डेड। समझ रहे क्या ये? जैसा कि आपको बताया कि इसका जो क्रैंक चैम्बर था वो फिलहाल मैं फिटिंग करके ही छोड़ दिया था, बाकी जो है पूरा काम हो चुका है। ये जो जाली है आपको पहले इस समय इंजन रिमूव किया था उस समय आपको दिखाया था, जो इसका नीचे का ऑयल स्टेनर है, जो इमरजेंसी में क्या करता है, ये टूटने के वजह से अगर समझिए टूट जाता है इमरजेंसी में, तो यहाँ से जो इंजन ऑयल है वो पंप सप्लाई करके पूरा इंजन को लुब्रिकेंट्स करता है जी। तो ये जो है होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये कोई नहीं डाल के था, इसका जो पहले इंजन हुई थी काम, तो अभी हम लोगों ने कैसा कि ढूंढ के डाला, बहुत ही कॉस्टली है जी, बिल्कुल नया है। तो चलिए इसको भी डालते हैं, और बाकी यहाँ पे हम देखेंगे तो इसमें पैकिंग नहीं है, तो गम बहुत ही अच्छे से लगाना पड़ेगा जी। पीसीआर भी है, पीसीआर भी मालूम है? मालूम है इसका। हाँ, उसमें से 2-3 लाख डिवाइड रहता है वो नहीं है। साजद कभी तो दुकान में बहुत है, आगे से लेकर पीछे ले, इतना बड़ा काफी जो है और डीजल पेट्रोल लेके आते हैं। हो गया।
पाइप पर डाला लग रहा है ये। तो फाइनली जो है इंजन लेके आ गया हूँ गाड़ी में फिटिंग करने के लिए। बाकी आप लोग देख सकते हैं गियर बॉक्स जो है इसी में है, जिस तरह फिटिंग होता है। सिर्फ हम लोगों ने राइट रॉन्ग खोल के इंजन को बाहर की तरफ रिमूव किया था। और हाँ, एक बात हमेशा ध्यान देंगे कि जब भी आप इंजन को डाल रहे हैं इसके अंदर ना, तो जो रिलीज़र बेयरिंग होता है क्लच प्लेट कंट्रोल करता है, ठीक है, वहाँ से इसका पाइपलाइन जो है उसको डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। जैसा कि मैंने यहाँ पे डिस्कनेक्ट किया है, देख सकते हैं ये वाला। अगर हम डिस्कनेक्ट नहीं करते हैं तो हम जैसे ही इसमें इंजन फिटिंग करेंगे तो क्या होता है, इंजन उस तरफ जाना मांगता है। तो जो इसका रिलीजर बेयरिंग में के जो ऑयल होता है, ब्रेक फ्यूल, वो रोकता है, बैक जाने ही नहीं देता। इसलिए जब भी आप डाल रहे हैं इंजन तो पाइप जरूर से रिमूव करिएगा जी। तो आइए जी इंजन को चढ़ाते हैं। तो फाइनली इस गाड़ी का जो है एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर पूरा हम अभी नया डालने वाले हैं जी। मारुति का बिल्कुल डाल रहा हूँ जी। इसके नीचे एक स्प्रिंग आता है उसमें लगा के, ताकि इसमें आप जो ये रबर बैठाते हैं ना, बहुत ही सावधानी से बैठाना पड़ेगा, नहीं तो लीकेज का जो है संभावना रहता है जी। बंद करो।
ये गाड़ी का 4 का 4 हीटर प्लग गया है, तो 4 का 4 बिल्कुल ढूंढिए। ये मारुति का जेन्युइन पार्ट्स डाल रहा हूँ भाई, हीटर प्लग। कैस्ट्रोल मैग्नेटिक मस्त सुपर ऑयल डाल रहा हूँ भाई। गाड़ी का परफॉर्मेंस भी तगड़ा, इंजन काम कर रहा हुआ, इंजन ऑयल सही नहीं डाल रहे हो फिर मज़ा नहीं आएगा भाई। इंजन ऑयल जो है बिल्कुल ब्रांडेड डालना है, बिल्कुल स्मूथ वाला। फिर मगू सके हेल्मेट चेंज कर। हाँ छोड़िए बस, डीजल भर गया है। खिंचवा रहा है। चल चल करो, अरे सोचना कर जाएगा, ऐसा ही करिए। एक सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट है, फर्स्ट सेल्फ में ही गाड़ी स्टार्ट। देखो गाड़ी में कुछ भी लाइट नहीं आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना जी। ठीक है, 10 टाइट करना। गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो जैसा कि आपको नाइट में दिखाया, गाड़ी जो है एक सेल्फ में स्टार्ट हुई, कंडीशन भी बिल्कुल अभी तक ओके है। गाड़ी को सुबह से अभी तक जो है लगभग कितना बजा है, 2:33 हो चुका है। सुबह से 9 बजे से गाड़ी स्टार्ट किया हूँ और अभी तक जो है बिल्कुल रनिंग कंडीशन है। फैन ऑटोमेटिक चल रहा है, क्योंकि इसका जो कूलिंग कंडीशन है बिल्कुल सेट हो जाए, मस्त हो जाए, गाड़ी मक्खन की तरह काम करे, वर्क करे। तो देखते हैं कि आखिर कितना देर इसको अभी और जो है रन छोड़ना है इसी कंडीशन में जी। हमारे हाथ में लगभग 10 आवर्स जो है इसको ऐसे ही इसी कंडीशन में छोड़ेंगे। ओके जी, तो देखते हैं। A few moments later. आखिरकार जो गाड़ी है आज डिलीवर करने ही वाले हैं। गाड़ी वाले भी आ गए हैं, गाड़ी भी बिल्कुल चमक रहा है भाई, स्टार्टिंग कंडीशन बिल्कुल सही है। ऊपर का सील्ड का बात कर दूँ तो सील्ड अभी 4-5 दिन चलाने के बाद ऊपर का सील्ड जो है दूसरा डालूंगा। कभी कभी होता है क्या, यहाँ से भी डीजल लीकेज होने का चांसेस बढ़ जाता है। तो चलिए गाड़ी वाले से बात कराता हूँ और इसका रियल क्या है, इसका स्टोरी क्या है, वही आपको खुद बताएंगे भाई। तो जैसा कि दोस्तों ये रहे गाड़ी वाले भाई साहब, और इनसे हम बात कराता हूँ, पूछते हैं कि ये गाड़ी जो है हमारे पास लेके कैसे आए थे, किस कंडीशन में लेके आए, और ये गाड़ी सेकंड्स किने थे तो उस समय कैसा साउंड था, और थोड़ा गाड़ी रन किए तो कैसा साउंड था, ये आपको खुद बताएंगे जी। आपके गाड़ी में क्या हो रहा था, आप गाड़ी कब सेकंड्स लिया वो कस्टमर को बताइए। ನಾನು ಫಸ್ಟಿಗೆ ಸೆಕೆಂಡ್ಸ್ ಗಾಡಿ ತೊಗೊಂಡಿದ್ದೆ. ತೊಗೊಂಡಾದ್ಮೇಲೆ ಒಂದು 6 ತಿಂಗಳು ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಓಡಿಸಿದ್ದೀನಿ ಗಾಡಿನ. ಓಡಿಸಿದಾದ್ಮೇಲೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಇಂಜಿನ್ ಒಳಗಡೆ ಅದೇನೋ ಟಕ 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 ಅಂತ ಸೌಂಡ್ ಬರ್ತಾಯಿತ್ತು. ಫಸ್ಟು ಸ್ಲೋಲಿ ಬಂತು ಫಸ್ಟ್ ದಿವಸ, ಆಮೇಲೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಡೇ ಮತ್ತು ಸ್ವಲ್ಪ ಜಾಸ್ತಿ ಆಯಿತು. 3ನೇ ದಿವಸ ತುಂಬ ಆಯಿತು. ಆಮೇಲೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಅಂತ ನಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲೇ ಬಿಟ್ಟಿದ್ರಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ ಎಲ್ಲ ಹೇಳಿದರು. ಆಮೇಲೆ ಇವ್ರ ಹತ್ರ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಚೆಕ್ ಮಾಡಿಸಿದೆ. ಆಮೇಲೆ ಎಲ್ಲ ಬಿಚ್ಚಿದಾದ್ಮೇಲೆ ಗೊತ್ತಾಯಿತು ಗಾಡಿ ಇಂಜಿನ್ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಬಂದಿದೆ ಅಂತ. ಬರೀ ನೋಡಿಬಿಟ್ಟೆ ಹೇಳಿರೋದು ಅವರು ಇಂಜಿನ್ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಬಂದಿರೋದು ಅಂತ. ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲನೂ ಕಂಡೀಷನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಕೊಟ್ಟವ್ರೆ ಗಾಡಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಗಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಕಂಡೀಷನಾಗೈತೆ.
ಇನ್ನೂ ನೀವು ನಮ್ಮ ಕ್ಯಾಬ್ ಡ್ರೈವರ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ತುಂಬ ಹೆಲ್ಪ್ ಆಗುತ್ತೆ ಶ್ರೀರಾಮಿಂದ. ಬನ್ನಿ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಶ್ರೀರಾಮು ಗ್ಯಾರೇಜು ಸಖತ್ತಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತಾರೆ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲೋ ಬೋರ್ಡು ಡ್ರೈವರ್ಸ್ ಆಲ್ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಯಾರು ಇದ್ದೀರಾ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಮಾಡಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಇಲ್ಲೇ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ಈ ಗಾಡಿ ಈ ಗ್ಯಾರೇಜ್ ತರೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಒಂದು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಹೇಳ್ಬಾರ್ದು, ಬೇರೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಗ್ಯಾರೇಜಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಚೆಕ್ ಮಾಡಿದರೆ ಒಂದೊಂದು ಥರ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಹೇಳಿದರು. ಪರ್ಟಿಕ್ಯುಲರಾಗಿ ಇಂಜಿನ್ ಕೆಲಸ ಬಂದಿದೆ ಅಂತ ಏನೂ ಹೇಳಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಹೋಗೋಕ್ಕಿಂತ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮಾಡಿಸಿ. जय श्री राम। अभी आपके गाड़ी में जो मतलब साउंड है, अभी आप चला के देखें, पिकअप बढ़िया है। ಹಾಂ ಬಡಿ ಅಚ್ಚ ಪಿಕಪ್ ಎಲ್ಲ ಸಖತ್ತಾಗಿದೆ, ಗಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಸ್ಮೂತ್ ಆಗಿದೆ, ಫಸ್ಟಿಗಿಂತ ಸಖತ್ತಾಗಿದೆ ಗಾಡಿ. ओके जी, थैंक यू।